आज मैं नकली विराट कोहली को विराट कोहली के 18 रेस्टोरेंट में लेके जाने वाला हूँ और देखते हैं क्या होता है। सबसे पहले एंट्रेंस पे गाड़ी से उतरते ही लोग देख के पूरी तरह से चौंक गए थे और फिर पूरी सिक्योरिटी की तरह कोहली बाई को घेर के हम अंदर कॉन्फिडेंस में चलने लगे और रिसेप्शन वाले भी इतना कंफ्यूज थे कि बिना रिजर्वेशन के उन्होंने हमें अंदर जाने दे दिया, जो किसी को अलाउड नहीं है। और कॉन्फिडेंस से चलते चलते सामने जो टेबल खाली दिखी वहीं बैठ गए, पर इस पॉइंट पे पूरा रेस्टोरेंट कंफ्यूज और सब लोग हमें घूरे जा रहे थे। और वेटर को तो सच में लगा ये विराट है, क्योंकि उन्होंने हमें सीधा विराट वाला मेन्यू दे दिया। पर फिर बहुत सारा महंगा खाना ठूसने के बाद अब विराट भाई के साथ तो बिल फ्री करना था, पर ये हमने जैसे ही पूछा, बरामदे में से डर आया, आप कुछ स्पेशल नहीं करो उनके लिए। ये तो भाग गए। सब्सक्राइब करो ताकि हमारे विराट भाई के लिए जस्टिस मिल जाए।